शैतान का काम यही होता है शैतान को इस तरीके से रहमान के मुकाबले में पेश किया जाता है रहमान को तो लोगों से कलाम करने के लिए अम्बिया की ज़रूरत पड़ती है रसूल की ज़रूरत पड़ती है ज़बान वही इंतखब की जाती है कि जो नबी के कौम की ज़बान हो यानी कि इंसानों में से अल्लाह एक नबी को मुंतखब फ़रमाता है अपने कलाम को लोगों तक पहुँचाने के लिए और उसमें इस बात को फोकियत दी जाती है कि ज़बान भी वो हो जो उस कौम के अंदर राइज हो ज़बान वाला नबी कभी भी मफूस नहीं फरमाया जाता ये बात हम अच्छी तरह जानते हैं कुरान के अंदर भी बाकायदा इसका इशारा मिलता है वमा अरसलना में वसूलिन बिलिसानी कौमी ही लियु बना लहूँ हमने तो कोई भी रसूल मंतख नहीं फ़रमाया या एसाल नहीं फ़रमाया मगर उसकी ज़बान में जो उसकी कौम थी लियो बई न लहम था वो उनके लिए चीज़ों को वाज़ कर दे तो रहमान तो नबी को मुंतखब फ़रमाता है और ज़बान के हिसाब से नबी को मूस फरमाता है लेकिन ये शैतान का मामला बड़ा अजीब वरीब है शैतान के, के लिए लैंग्वेज बेरियर कोई नहीं है हर बंदे की ज़बान को जानता है और हर बंदे तक पहुंचने के लिए उसको किसी सहारे की ज़रूरत नहीं पड़ती है वो हर बंदे के पास जाके उसकी ही जबान में उसके दिल के अंदर वसफ से डालने की ताकत रखता है तो आप बताइए कि ये रहमान के मुकाबले में शैतान को ज़्यादा फोकियत नहीं दी जा रही रहमान के मुकाबले में शैतान को ज़्यादा पावरफुल या सुपर पावर बयान नहीं किया जा रहा कि रहमान तो मोहताज नज़र आ रहा है हमें अम्बिया का मोहताज नज़र आ रहा है अपने ही बनाए हुए मखलूक तक तो पैगाम पहुँचाने के लिए लेकिन उसकी ही बनाई हुई एक मखलूक जिसको शैतान के नाम से इब्लीस के नाम से मौसम किया जाता है वो बगैर किसी सहारे के बग़ैर किसी वास्ते के लोगों के दिल में बग़ैर किसी लैंग्वेज बैरियर के अपने पैगाम को इल्का किया जा रहा है और हर शख़्स के साथ लगा हुआ है वो शख्स अगर सात समंदर पार भी है उसके दिल में भी एक ही वक्त में वसवसा डाल रहा है और दूसरा बंदा इतने ही दो फासले पर मौजूद है तो उसके दिल में भी एक साथ ही मौजूद है यानी दो बैद जिनके दरमियान मशरक़ और मग़रब का फ़ासला है दोनों के दरमियान में एक साथ वसवसा डालता है अब बताइए कि ये शैतान रहमान के मुकाबले में जिन्होंने इस तरह से पेश किया है तो उनके अजाइम क्या होंगे इससे तो रहमान की सिफात, रहमान की जो खासियतें हैं वो घटती हुई महसूस होती हैं लेकिन चूँकि हम तो सोचते ही नहीं ना हम तो शैतान के ऐसे मतवाले हैं शैतान के गुण गाया करते हैं और हमें पता भी नहीं चलता कि हम शैतान की तारीफ़ें कर रहे हैं कि शैतान की तारीफ़ें कि आप बता रहे हैं कि शैतान बग़ैर किसी लैंग्वेज बैरियर के हर शख्स के दिल में रसाई हासिल करने की ताकत और कुत रखता है तो कहते हैं कि यहाँ से इब्राहिम पलटे हैं तो वहाँ तो शैतान साहब खड़े हुए हैं और उनको रहमान के हुक्म से बहकाने के लिए बग़ैर किसी लैंग्वेज बैरियर के उन्हें समझा रहे हैं उनको बहका रहे हैं तो यहाँ से इब्राहिम ने उस शैतान को कंकरियाँ मारना शुरू की और यहाँ से ये रस्म बन के आज भी उसको मौसूम किया जाता है कि शैतान को कनकरियाँ मारने की रस्म इसलिए है कि इब्राहिम ने वहाँ पर कंकरियाँ मारी थी। अब आप मुझे ख़ुद बताइए कि ये अल्लाह का हुकुम था कंकरियाँ मारना या इब्राहिम का अपना ही फ़ैसला था तो ये कैसे मुमकिन है कि इब्राहिम का ख़ुद साख्ता किया हुआ अमल अल्लाह की मंशा करार पाए और अल्लाह की इबादत का एक जुज़ बन जाए ये कैसे मुमकिन हो सकता है हम जानते हैं हमें ये बात शुरू से सिखाई गई है कि अल्लाह की इबादत वो होती है जिससे अल्लाह की रज़ा हासिल करने की कोशिश की जाती है जो अल्लाह की मंशा होती है ना कि किसी शख्स की मंशा को अल्लाह की मंशा बनाकर पेश किया जाता है हम ये बात शुरू से जानते हैं लेकिन जब हज और कुर्बानी और शैतान को कनकरियाँ मारने का मामला आता है तो वहाँ पर आप पूरा का पूरा अफसाना पढ़ लीजिए उसको मैं अफसाना ही कहूँगा क्योंकि कुरान के अंदर ऐसी कोई बात मौजूद नहीं है ना ही शैतान के बहगाने का जिक्र मौजूद है ना ही शैतान को कनकरी मारने का जिक्र मौजूद है तो ये तो अफसाना ही है मैं इसको अफसाना ही कहूँगा तो ऐसा कैसे हो सकता है कि इब्राहिम का खुद साख्ता अमल इब्राहिम का अपना किया हुआ फ़ैसला वो अल्लाह की ऱा बन जाए और अल्लाह की इबादत करार दी जाए ऐसा तो कभी पूरे कुरान के अंदर कहीं भी नहीं लिखा हुआ किसी भी चीज़ के बारे में कि ये अल्लाह की इबादत हो और इंसानों ने उसको ईजाद किया हो इंसान के अपने अख्तियार से वो वजूद में आई हो उसको अल्लाह का मंशा करार दे दिया गया हो ये तो बहुत ही अल्लाह की शान से बीद है ये चीज़ तो आप इसी से समझ लीजिए कि फिर सफ़ा और मरवा के दरमियान सई की क्या अहमियत होगी तो कहा जाता है कि भाई उन्होंने शैतान लोग कंकरियाँ मारना शुरू की हैं शैतान लोग कंकरियाँ मारी हैं और शैतान साहिब यहाँ से लगे हैं उनकी दौड़ें और जो आज हमारे यहाँ जमरा अकूबा जमरा सानिया और जमरा जमरा उला यही शायद नाम है इसके उला अकूबा और सानिया वो अपडेट किए जा रहे हैं पहले वो छोटा सा पत्थर हुआ करता था अब उसको मुजैन कर दिया है खूबसूरत बना के पेश कर दिया है पहले वो शायद इतना सा हुआ करता था तो वो बुलंदियों से बातें कर रहा है उसको बुलंद करते जा रहे हैं लोगों के लिए ताकि लोग दूर से भी निशान ले सकें उसका आराम से दे लोग गालियाँ दे रहे हैं बताइए उसको गालियाँ बक रहे हैं अमल खुद करते हैं मार रहे हैं कंकरियाँ उसको अपने अकलों पर हमें मातम करने की ज़रूरत है कि हम कर क्या रहे हैं और क्या हमारे जहनों के अंदर भर दिया गया है ये खालीसता गैर कुरानी है गैर कुरानी है कुरान के अंदर कहीं ऐसे शैतान का ज़िक्र और शैतान को तो कनकरिया माने का कोई जिक्र नहीं है तो कैसे अदा किया जा रहा है इसको और ऐसा समझा जा रहा है जैसे कि कुरान के अंदर हज के सारे अकाम आए हैं लोग बाकायदा उलमा जिनको उलमा करार देते हैं उनके पास हज के फ़राइज सीखने जाते हैं तो वो उनको बताते हैं देखो ये तो मैं ऐसा करना है शैतान कंकरियाँ ऐसे मानी है तो शैतान साहब को पहले ख़ुद ही हाथ से पत्थर बनाया उसको शैतान का नाम दे दिया आप खुद सोचने की बात है कि फ़र्ज कर लीजिए अगर शैतानगो कंकरियाँ मानने वाला साना हकीकी भी हो अपने अंदर हकीकत भी रखता हो तो आपको किसने इख्तियार दिया है भाई कि आप उस चेतान की छबी बनाकर उसको पत्थर मारने के लिए एक मकान मुकर कर दें मत कर दें ये छवि बनाने का सिलसिला क्या ये दूसरे मजाहब से मुशाबियत नहीं रखता है जिन मजाहब के अंदर बाकायदा छवि बना के रावण को जलाने की कोशिश की जाती है और उसको तीर मारे जाते हैं आग के तीर मारे जाते हैं उसके रावण के पुतले बनाने के बाद तो वही तो चीज़ है जिसको आपने यहाँ पर राइज कर रखा है मैं उसको शैतान का नाम दे दूँ वो उसको रावण का नाम दे दें फुला उसको डेविल का नाम दे दें और फुला उसको ल्यूसीफ़र कहते हैं चीज़ एक ही है नाम मुख्तलिफ हैं काम एक ही है और जबानें अलग अलग हैं अरबी के अंदर उसको रजम करना कह रहे हैं तो हिंदी के अंदर वो रावण को आग बरसाना या पता नहीं क्या नाम होता है मैं तो नाम उसका याद भी नहीं है कि क्या कहते हैं उसको वो लोग इंग्लिश जबाब में चले जाएंगे तो वो कुछ वो कहना शुरू कर देंगे वो भी कुछ ना कुछ करते होंगे ऐसा नहीं होता कि मज़हब हो और वहाँ पर ये रसूमात अदा ना होती हों तो आपको किसने इख्तियार दिया है कि फस कर लें अगर आपके पास ये अफ़साना मौजूद भी है और आप एक पत्थर बनाएं और उसको ज़माने के हिसाब से अपडेट भी करते चले जाएं कि पहले छोटा शैतान था वो शैतान इतना बड़ा हो गया है खो... उसके ऊपर टाइल्स लगा दिए गए हैं खूबसूरत बना दिया गया है ज़मीन को टाइल्स से मुजैन कर दिया गया है कि पत्थर मारने वाले जो हैं उनके लिए ज़मीन गर्म ना हो क्योंकि माहौल वहाँ का गर्म होता है इलाका गर्म है कोई फायरिंग कर रहा है लाठी से कोई तो गालियाँ वगैरह है कोई लाते दे रहा है और ये नहीं समझ रहे हैं कि इससे तस्कीन किसको पहुंच रही है मेरे अपने दिल को मेरे जज्बे को तस्कीन पहुंच रही है इससे ज़्यादा आप कुछ भी नहीं कर सकते शैतान का सालों से अरबों की तादाद में लोग जाते जा रहे हैं उम्र के नाम पर हज के नाम पर या इन दोनों के नामों के अलावा ऐसे भी विज़िट करते जा रहे हैं और उसको पत्थर मारे जा रहे हैं मारे जा रहे हैं मुझे सिर्फ़ ये समझा दें शैतान का बाल भी बाका कर सकें आज तक कुछ कभी ये कर सके हैं कह सके हैं कोई दावा ये कर सका है कि मैंने आज इस ज़माने के अंदर शैतान को इतने कम मारे हैं कि शैतान अपनी हरकतों से बाज़ आ गए अब वो शैतानियत नहीं करता अब वो बेकदा नहीं है अगर नहीं कर रहा तो मेरे इस अमल के फ़ायदा क्या है मकसद क्या है फ़कत मेरे जज्बे की तस्किन है कि मैं उसको पत्थर मारे जा रहा हूँ अपने जज्बे को ठंडा किए जा रहा हूँ अमल में खुद कर जा रहा हूँ वहाँ जाता हूँ वो शतान को मारने का अमल भी मेरा अपना होता है वहाँ से आने के बाद जितने अमल हैं, वो सब मेरे अपने हाथ में होते हैं बस जज्बे को तस्कीन बजा रहा हूँ कि मैंने शैतान को करी हमारी है तो ये समझने वाली बात है कि ये किस तरीके से आपने उसको अपडेट करना शुरू किया छोटे शैतान को आपने बड़े शैतान की सूरत देना शुरू कर दी और जज्बे की तस्किन किए जा रहे हैं अपने और आपको इख्तियार किसने दिया है इस चीज़ का कि आप वहाँ पर पत्थर की मूर्ति बनाएं ये पत्थर की मूर्ति तो आप खुद रिजेंबल कर रहे हैं दूसरे मजाब से जहाँ पर किसी भी तसुर को एक शक्ल दे दी जाती है पत्थर के अंदर तो चेतान की मूडत बना रखी है पत्थरों के ऊपर उसको पत्थर मारे जा रहे हैं यानी पत्थर को पत्थर मारने से क्या फ़ायदा हासिल होगा सोचने की बात है तो बाकायदा रियासत की तरफ से उनको वो कंकरियाँ प्रोवाइड की जाती हैं कि ये लोग कंकरियाँ इनको मारना शुरू करो और लोग ये सोचते भी नहीं है कि कंकर मारने से पत्थर को पत्थर मारने से मैं कितना उसका बाल बाका कर सकता हूँ मैं कितना उसके अमल दखल को बिगाड़ सकता हूँ ये सोचने की किसी के पास जहमत नहीं है एक रविश एक चलन चला जा रहा है और लोग उसी में बहे जा रहे हैं